आपको पता है खांसी का यह कफ सिरप आपके बच्चे के लिए जानलेवा हो सकती है। ऐसा क्यों, चलिए जानते हैं। दरअसल मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 14 बच्चों की जान चले जाती है अभी कुछ दिन पहले ही इसी कफ सिरप को पीने की वजह से। उसके बाद जब इसका जांच किया जाता है कि ऐसा क्यों हुआ, तो इसमें प्रोपिलीन ग्लाइकोल नामक केमिकल ज़्यादा मिला दिया जाता था और गंदगी में इस दवा को बनाया जाता था, जिसके वजह से उन बच्चों का जान गया। जो माँ अपने बच्चों को कफ सिरप पिला रही थी खांसी को ठीक करने के लिए, अनजाने में वो अपने बच्चे को जहर दे दी। इसका दोषी है वो सभी फैक्ट्रियां जहां पे ये दवाएं बन रही थी, गंदगी में बन रहा था और कुछ केमिकल का ज़्यादा यूज कर दिया गया था। तो आप भी डॉक्टर से सलाह लेके ही इस दवाई को अपने बच्चों को पिलाएं।